जब आप सो रहे होते हैं तो आपके गले की मांसपेशियां इतनी अधिक आराम करती हैं कि यह आपके वायुमार्ग को संकीर्ण कर देती है। जब आप सांस अंदर और बाहर लेते हैं तो हवा आपके संकीर्ण गले से नीचे जाने के लिए संघर्ष करती है। जब आपका शरीर हवा को नीचे धकेलता है तो यह आपके गले के आरामदायक ऊतक को कंपन कराता है। ये परिचित खर्राटे की आवाज पैदा करता है। और जबकि यह हानिरहित हो सकता है, तीव्र खर्राटे ऑक्सीजन की कमी का संकेत हो सकते हैं।